हेलो दोस्तों, मैं हूं आपकी दोस्त पल्लवी पांडे। मैं अपने चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूं। दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। और मेरे बर्थडे के उपलक्ष्य में आप लोगों ने ढेर सारे मुझे बधाई दी है, तो उसके लिए थैंक यू सो मच मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों। और मेरा पिक कैसा लगा आप लोग बताए हो कि अच्छा है या नहीं है। तो थोड़ा सा इमोशनल हो गई थी दोस्तों माँ को याद करके, तो थोड़ा सा हो जाता है ना। तो यहाँ पे देखिए आंधी आ रही थी, बहुत तेज़ बादल भी गड़गड़ा रहे थे, बिल्कुल जैसे लग रहा था कि मतलब अभी बारिश हो जाएगी। बारिश होने का ही टाइम है ये दोस्तों। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा वीडियो बनाई हूँ। ये लोग चाय माँ अपनी मम्मी के साथ चाय वगैरह पी रहे हैं। बहुत ही अच्छा सीन लग रहा था, तो मैं वीडियो बना ली दोस्तों। यहाँ पे गांव में रोड डेली आंधी, शाम के टाइम तो मेरे यहाँ तो देख रही हूँ रोज़ ही आ रहे हैं आंधी। अब आंधी आ रहे हैं, रोज़ ही दिख रही हूँ मतलब। तो मैं वीडियो बनाने पहुँच। और ये देखिए ये शाम का ही टाइम है, तो मैं सोची वहाँ पे आंधी अगर आ रही थी तो बाबू के लिए मैं सोची चलो कुछ बना देते। तो यहाँ पे मैं दलिया लेके बैठती हूँ। तो दलिया मैं घर पे ही बनाती हूँ। आप लोग बोलेगे तो बताऊँगी मैं दलिया कैसे बनाती हूँ। आप लोग अगर कमेंट करोगे तो मैं दलिया घर पे ही, मतलब घर का गाँव का गेहूँ से मैं बना लेती हूँ। और तो यहाँ पे मैं दलिया को अच्छे से साफ़ कर लेती हूँ। कोई भी चीज़ रहता है दोस्तों तो ऐसे ही रखा रहता है, तो उसको कुछ भी यूज़ करने के पहले उसको साफ़ करना अच्छा होता है। हम ये सोच के कि हाँ साफ़ करके रखे हैं तो सही है, डाल दिया, ऐसे तो नहीं। हमें तो लगता है कि एक बार जब यूज़ करते हैं तो उसको साफ़ करना चाहिए। तो मैं यहाँ पे साफ़ कर रही हूँ दलिया बैठ के। और मैं यहाँ पे बनाने जा रही हूँ डोसा। तो डोसा के लिए जानते ही हैं कि डोसा के लिए जो बैटर है उसके लिए मुझे दाल चावल सब भिगोना पड़ेगा। तो दोस्तों मैं एक नापने वाला एक कप सा ले ली हूँ। उसके हिसाब से मैं जितना एक कप, जितना मतलब थोड़ा सा कम है दाल, मूंग की दाल, उड़द का दाल ले ली हूँ, सॉरी उड़द की दाल ले ली हूँ, उतना ही दो कप मैं चावल ले ली हूँ। जितना उड़द की दाल ली हूँ उतना से दुगना मैं चावल ली हूँ। और यहाँ पे मैं डाल दे रही हूँ थोड़ा सा मेथी। मेथी डाल के सब कुछ एक ही मिक्स करके मैं यहाँ पे भिगो दूँगी। ये फिर दूसरे दिन का वीडियो दोस्तों, जिस दिन मेरा बर्थडे था। तो यहाँ पे मैं बनाने जा रही हूँ जो डोसा बनाना है ना, उसके लिए मैं आलू का बैटर बनाने जा रही हूँ। तो आलू को मैं थोड़ा सा जैसे समोसा का आलू होता है उसी के तरह मुझे भून लेना है। और यहाँ पे मैं आलू को भूनने जा रही हूँ, जो डोसा के बीच में पड़ता है, जो आलू डोसा वाला होता है। तो मैं यहाँ पे आलू डोसा बनाने जा रही हूँ। और दूसरे दिन का है, उस दिन तो रात में भिगो दी थी। ये दूसरे दिन शाम का वीडियो है, जिस दिन बर्थडे था। यहाँ पे देखिए मैं आलू को मिक्स कर रही हूँ सारी मसाला वगैरह डाल के। और मैं बता दे रही हूँ जैसे समोसे के लिए आलू मैं तैयार करती हूँ, इसी तरह इसका भी तैयार की हूँ दोस्तों। यहाँ पे देखिए एकदम पूरा तैयार हो गया है मेरा आलू। और ये सब मैं सांभर के छौंक लगाने के लिए रखी हूँ दोस्तों। जैसा कि आप देख सकते हैं, लहसुन है, राई है, कड़ी पत्ता है, प्याज है और मिर्च है। इसी में से मैं उसमें भी डाली हूँ जो आलू का मैं भुनी हूँ आलू डोसा में डालने के लिए। तो इसी में से मैं उसमें भी डाली है और इसका नाम बचा ली हूँ सांभर के लिए। तो सांभर के लिए मैं यहाँ राई ले ली हूँ और सब कुछ जो आपके सामने है, कड़ी पत्ता वगैरह सब कुछ ले ली, मिर्च और लहसुन भी ले ली हूँ। और मैं यहाँ से आलू निकाल ली हूँ। आलू निकालने के बाद इसी में मैं अपना सांभर बना लूँगी दोस्तों। मैं सांभर बनाने के लिए इस कढ़िया में थोड़ा सा तेल डाल दी हूँ। सांभर डोसा सांभर बनाना था बर्थडे को उपलक्ष्य में। सब लोग कह रहे थे कुछ बनाओ कुछ बनाओ, तो मैं सोची चलो डोसा और सांभर बना देते हैं। तो 28 अगस्त को मैं यही बनाई थी दोस्तों। और इसमें मैं थोड़ा सा मेथी डाल दी हूँ और थोड़ा सा जीरा डाल दी हूँ। इसी कढ़ैया में आलू मैं भुनी थी दोस्तों। और मैं सारा छौंक एक ही बार मैं डाल दी हूँ, क्योंकि ज़्यादा जलाना तो है नहीं, बस इसको भुनना है। राई तो अपने आप थोड़ी देर में जल ही जाएगा, उसको भी ज़्यादा जलाना नहीं होता है। और यहाँ पे देखिए मेरा ये दाल जो इसमें भाप है ना, जो कैमरे पे आ गया है भाप। तो ये दाल में मैं कद्दू डाल के और उसको कद्दू और थोड़ा सा लौकी डाल के मैं दाल को उबाल ली हूँ, दाल को पका ली हूँ। यहाँ पे मैं डालने जा रही हूँ सांभर मसाला। एवरेस्ट का ये सांभर मसाला है। और ये मेरा सारा जो
प्याज लहसुन डाला था ना, ये सब तो पिंक हो गया हल्का सा। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ सांभर मसाला, और जो घर पे थोड़ा सा मसाला होता है किचन किंग वाला, उसको भी मैं थोड़ा डाली हूँ। हल्दी डाली हूँ, और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ सांभर मसाला। मैं अपने अकॉर्डिंग डाल रही हूँ दोस्तों, जितना मुझे बनाना है। मुझे ज़्यादा बनाना, मेरी फैमिली बड़ी है, आप लोग अपने हिसाब से डालें। और यहाँ पे देखिए आलू मेरा तैयार है डोसा में भरने के लिए। अब जाएगा ये डोसा में भरेगा, सब लोग खाएंगे। और यहाँ पे मैं इमली भिगो के रखी थी दोस्तों। इमली को मैं मंगाई थी बाज़ार से, उसको भिगो के उसका वो जो बीज वगैरह सब निकाल रही हूँ, या छान के इसका बस पानी रखी हूँ। और यहाँ पे से देखिए मैं सब कुछ डाल दी हूँ सांभर में। और थोड़ी देर पका लूँगी इसको। और इमली वगैरह मैं सब कुछ यहाँ पर डाल दी हूँ। चलिए बता देती हूँ मैं कैसे बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैं नॉन स्टिक का तवा ले ली हूँ, जो कि जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, इसमें पानी छिड़क दे रही हूँ। फिर आँच को मैं बिल्कुल स्लो कर दे रही हूँ दोस्तों, बिल्कुल स्लो। तब मैं उस पर अपना डोसा का बैटर डाल रही हूँ। और देखिए यहाँ पे मेरा डोसा तैयार है दोस्तों। जैसा भी मैं बनाई हूँ आप लोग के साथ शेयर करती हूँ, जो भी बनाती हूँ आप लोग के साथ शेयर करती हूँ दोस्तों। बस भिगोने के टाइम पे आप लोग को ध्यान देना है। और मैं बाद में चिड़ा मतलब पोहा भी भिगोई थी। देखिए मैं यहाँ पर फिर से दिखा रही हूँ। आपका तवा जब आप डोसा उतारते हो तो तवा एकदम गर्म रहता है। उसके बाद आपको आँच को बिल्कुल स्लो कर देना है, बिल्कुल आँच देखिए स्लो कर देना है। उसके बाद फिर उस पर पानी का छिड़काव कर देना है, और उसको अच्छे कपड़े धुले हुए कपड़े से या मतलब टिश्यू पेपर से आपको तवे को बढ़िया से पोंछ लेना है। फिर आराम से इसको डाल, ये जो डोसा का बैटर है उसको डाल के मतलब सही से राउंड राउंड सा करना है, जैसा कि आप देख सकते हैं। हाँ ये है कि प्रोफेशनल तरीके से तो नहीं, लेकिन हाँ बहुत अच्छा बना था। नॉन स्टिक पे बहुत अच्छे से बन जाता है, बहुत ही अच्छा बना था। टेस्ट बहुत ही बिल्कुल वही मिल रहा था दोस्तों। और यहाँ पे देखिए जो छेद छेद सा दिख रहा है ना, इसका मतलब ये है कि आपका जो डोसे का बैटर है ना वो बहुत मतलब फूला हुआ है। उसमें खमीर अच्छे से उठी हुई है। और मैं तेल डाल दे रही हूँ अगल बगल से। अगर आपको नहीं तेल डालना तब भी ये नॉन स्टिक पे बहुत ही अच्छे से बन जाता है दोस्तों। और जैसे मैं बनाई हूँ वैसे मैं आप लोग को दिखा दी हूँ दोस्तों। मैं इसी तरह डोसा बनाती हूँ हमेशा। आलू का पनीर का अलग अलग बनाती हूँ। यहाँ पे मैं आलू भर रही हूँ। बर्थडे के उपलक्ष्य में सब लोग कह रहे थे, देखिए एकदम बिल्कुल परफेक्ट डोसा बन के तैयार हुआ था दोस्तों। अब मैं अपने बर्थडे के उपलक्ष्य में आप लोग को भी बुलाती हूँ, आइए खा लीजिए मेरा डोसा। बहुत ही यमी, बहुत ही मतलब कुरकुराट बन के तैयार हुआ था दोस्तों। बहुत ही अच्छा बना था मेरा डोसा। क्योंकि मतलब सब लोग तारीफ़ करते हैं ना, तो लगता है कि यार सही में अच्छा बना है होगा तभी तो। लेकिन सभी लोग घर वाले तारीफ़ किए, और मुझे इनाम भी मिला था, कुछ पैसे वगैरह मिला था। मैं इसको ऐसे रगड़ रही हूँ ताकि आपको दिखा दूँ इसमें मतलब। अब यहाँ एडिटिंग कर रही हूँ तो आवाज़ बंद कर देने, खर खर की आवाज़ आ रही थी, इतना कुरकुरा बना था दोस्तों। बस आपके बैटर पर ध्यान देना होता है और कुछ नहीं करना होता है। ये देखिए आया है मेरे दरवाजे पे, नींबू का पेड़ है ना, वहाँ से नींबू आया है। तो मम्मी यहाँ पे काट रही हैं, हंसिया से काट रही हैं। तो यहाँ पे काट के मम्मी अचार डालने वाली हैं। और ढेर सारा नींबू यार पूरे गांव में बांटा गया है, बांट के मतलब पूरे घर घर में बांट दिया गया है, तब भी इतना बच गया है। अभी मतलब मम्मी यूज़ कर रही हैं। बहुत नींबू निकला था, बहुत नींबू निकला था। देखिए यहाँ पे धुल के रखा हुआ था, धुल के रख के पानी इसका जब वो हो गया है, ख़त्म हो गया, तो मम्मी यहाँ पे हंसिया से काट रही हैं। तो पुन्नू मेरी बिटिया रानी वीडियो बनाई हैं। और बताइए मेरा सांभर और ये डोसा कैसा बना था दोस्तों। परिवार वाले ने बहुत तारीफ़ की। सच में कुछ भी बनाओ ना, तो अगर परिवार से तारीफ़ मिल जाती है तो बहुत अच्छा लगता है, मन में सुकून सा मिलता है। लगता है कि बनाना मतलब सफल हो गया ऐसे लगता है। शायद आप लोग को भी ऐसा ही लगता होगा। तो जब तारीफ़ नहीं मिलती है, आप मेहनत भी करो तो मन बहुत उदास हो जाता है। तो ये होता है कि अब नहीं बनाऊंगी यार, कैसा बन गया, सबका मूड ख़राब हो गया होगा। तो लेकिन मुझे कल बहुत तारीफ़ मिली दोस्तों, और मुझे इनाम भी मिला। और ये दूसरे दिन का वीडियो है, मतलब ये 29 तारीख का वीडियो मैं डोसा और सांभर बनाई थी 28 को बर्थडे के दिन। ये दूसरे दिन का वीडियो है। और इसी में मेरे यहाँ ये जो है ना बाउल, इसमें एक नींबू का अचार पड़ गया है, तो उसको रख दिया गया है कहीं, फिर उसी में फिर पड़ रहा है। और यहाँ पे मैं लगा रही हूँ झाड़ू। ये जो खिड़की है ना उससे इतनी ज़्यादा तेज़ रोशनी आती है ना कि चेहरा दिखाई नहीं दे रहा है शाम पे। तो शाम हो गई है यहाँ पे, तो मैं यहाँ पे लगा रही हूँ झाड़ू, हल्का फुल्का लगा देते हैं शाम को।
झाड़ू लगा के थोड़ा सा बर्तन होता है उसको धुल उल के तब जाके थोड़ा सा आराम करती हूँ 5 बजे करीब, 5:30 बजे करीब। उसके बाद फिर शाम के खाने की वगैरह की तैयारी करती हूँ। और वीडियो अगर अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को जरूर दबाइएगा दोस्तों। प्लीज़ आपकी सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है दोस्तों। प्लीज़ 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 मैं बहुत आपसे रिक्वेस्ट करूँगी, आज बात नहीं करूँगी, बस।